ये लगा दी, अभी गाड़ी करंग करेगी। रिले हमारी एक्टिव हो गई है, ये देखें। ठीक है, गाड़ी स्टार्ट हो गई है। अब जैसे ही मैं उस वायर को निकालूंगा गाड़ी बंद हो जाएगी। बंद क्यों होगी? रिले जो जब एक्टिव होती है, इसकी जो सप्लाई है वो ECM तक बंद हो जाएगी। ये देखें, स्टार्ट है, ये बंद हो गई। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, कैसे हो आप सब? मैं हूं अब्दुल्ला और आप देख रहे हैं अब्दुल्ला ऑटो इलेक्ट्रीशियन यूट्यूब चैनल। ये जो गाड़ी है मर्सिडीज़ GLK 350 है, 2012 मॉडल है। कस्टमर की कंप्लेन ये है कि गाड़ी अचानक से रोड पे बंद हुई है, उसके बाद गाड़ी करंट भी नहीं कर रही। ठीक है, सबसे पहले मैं आपको चेक करवाता हूँ। ये देखें, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही, ये प्रॉब्लम है गाड़ी में। तो इसमें स्कैनर भी अभी मैंने लगाया, स्कैनर अभी मौजूद नहीं है। ECM को कम्युनिकेशन भी नहीं कर रहा। तो बाहर चलता हूँ, मैं आपको दिखाता हूँ कि इसका जो मैंने थोड़ा फॉल्ट पकड़ा है वो क्या फॉल्ट है। तो सबसे पहले ये देखें, यहाँ पे इसकी ECM की रिले लगी है। अब ये वाली जो वायर है, ठीक है, ये हमारी वायर, इसमें इग्निशन की करंट आनी चाहिए। इग्निशन की करंट नहीं आ रही। ठीक है, अब जैसे ही हम इसको लगाएंगे हमारी गाड़ी स्टार्ट भी होगी और इसका जो इंजन मॉड्यूल है वो भी कम्युनिकेशन करेगा। जैसे ही इसको उतारेंगे ये कम्युनिकेशन भी नहीं करेगा और गाड़ी क्रंक भी नहीं करेगी। ठीक है, और इसकी जो कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो नहीं चलती। ठीक है, इस वायर की वजह से जब तक इस वायर में इग्निशन की करंट नहीं जाएगी, ये इसकी EFI की रिले है। ठीक है, और इसकी जो सप्लाई है सीधा निकल के ECM में आती है, ये छोटे कनेक्टर में। और इसकी जो पिन है 26 नंबर पिन है। ठीक है, 26 नंबर ये वाली पिन बनती है इसकी, रेड में वाइट। इसमें जैसे स्विच ऑन करेंगे, इसके अंदर ये जो रेड में वाइट लाइन है, इसके अंदर इग्निशन की करंट आएगी। ठीक है, तो हमारी गाड़ी क्रंक भी करेगी और दूसरा कम्युनिकेशन भी करेगी। अभी ये देखें, जैसे ही मैं इसको लगाऊंगा गाड़ी हमारी स्टार्ट हो जाएगी। ये मैं लगाता हूँ फिर आपको चेक करवाता हूँ। बोला वो दुकान से बनेगी, गैस स्टार्ट हो जाएगी। ये लगा दी, अभी गाड़ी क्रंक करेगी। रिले हमारी एक्टिव हो गई है, ये देखें। ठीक है, गाड़ी स्टार्ट हो गई है। अब जैसे ही मैं उस वायर को निकालूंगा गाड़ी बंद हो जाएगी। बंद क्यों होगी? रिले जो जब एक्टिव होती है, इसकी जो सप्लाई है वो ECM तक बंद हो जाएगी। ये देखें, स्टार्ट है, ये बंद हो गई। ठीक है, अब इसके अंदर हमारी 4 पिनें हैं, 4 पिनें। ठीक है, एक पिन के अंदर इग्निशन की आएगी, ये वाली है जो। एक पिन के अंदर डायरेक्ट 12 वोल्ट आएगी और एक इसकी जो वायर है वो ग्राउंड की है। वो ग्राउंड भी हमारा ECM से आएगा। ठीक है, अगर ग्राउंड नहीं आएगा फिर भी रिले हमारी एक्टिव नहीं होगी, वो ग्राउंड हमारा ECM से आएगा। और जो चौथी वायर है वो आउटपुट सप्लाई सीधा इसमें जा रही है, जिस तरह मैंने आपको दिखा दिया। वायरिंग की आपको समझ आ गई है। अब गाड़ी का जो फॉल्ट है वो पहले मैं ट्रेस करता हूँ, फिर आपके साथ शेयर करता हूँ। तो गाड़ी में जो फाइनली इसका जो फॉल्ट निकला है, ये देखें जी, ये इसका BCM है। ठीक है, इसके अंदर गया पानी जाने की वजह से ये देखें, ये आपको इसके अंदर रस्ट वगैरह नज़र आ रही है। ये क्रूजन आ गया हुआ है पूरा, और बैक साइड पे ये देखें पूरा जल चुका है। ठीक है, जब अंदर शॉर्ट सर्किट हुआ है तो ये यहाँ पे हीट हुआ है और ये जल गया है। ये इसका बॉडी कंट्रोल मॉड्यूल है। ठीक है, और ये सेम पार्ट का हम लेके आए हैं। ये देखें, ये इसका पार्ट नंबर है और इसका पुराने वाले का ये है। ठीक है, तो सेम ही है। तो इसको लगाते हैं, लगा के देखते हैं। अगर तो ऐसे ही गाड़ी स्टार्ट हो गई, ठीक है, नहीं तो फिर इसका प्रोग्राम करना पड़ेगा। इसकी लोकेशन कहाँ पे है? ये पैसेंजर सीट है। पैसेंजर सीट का ये कवर आप जैसे ही ऊपर से ये रिमूव करेंगे, रिमूव करने के बाद ये देखें, ये इसके सारे कनेक्टर हैं। ठीक है, और ये यहाँ पे लगेगा बॉडी पे। और ये इसकी छोटी बैटरी है जिसको एक्सट्री बैटरी कहते हैं। ठीक है, ये इसकी लोकेशन है। और यहाँ पे इसका BCM आएगा, बॉडी कंट्रोल मॉड्यूल। और बाकी इसकी जो वायरिंग है ये थोड़ी क्लीन कर लेंगे हम, क्योंकि इसके अंदर भी थोड़ा कार्बन जमा हुआ है। और ये सारे कनेक्टर एक दफ़ा चेक कर लेते हैं।
तो सबसे पहले इसको क्लीन करता हूँ, क्लीन करके फिर मैं बॉडी कंट्रोल मॉड्यूल लगाता हूँ, फिर आपके सामने गाड़ी को स्टार्ट करता हूँ। अगर तो स्टार्ट होगी फिर तो ठीक है, नहीं तो फिर हम इसका प्रोग्राम करेंगे। शायद थोड़ा सा नीचे वाला टाइट नहीं होगा। हाँ जी, स्टार्ट करो ज़रा जाके। चाबी है, ये ले चाबी, और देखें करें स्टार्ट। ठीक है जी, माशाल्लाह गाड़ी स्टार्ट हो गई है। तो इसको बंद करते हैं, दोबारा स्टार्ट करते हैं। हाफ सल पे गाड़ी अब स्टार्ट हो रही है माशाल्लाह। इसका जो मसला था बॉडी कंट्रोल मॉड्यूल में था, उसके अंदर पानी जाने की वजह से गाड़ी स्टार्ट नहीं थी हो रही। अब इसको आप जितनी दफ़ा मर्ज़ी बंद करो, ये फिर बंद की, फिर दोबारा स्टार्ट की। ठीक है मियाँ तो दोस्तों, वीडियो को पसंद आई है, वीडियो को लाइक कर दें, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।